और मेरे भाई कैसे चल रहा है सब कुछ। तो अगर आपको पीछे से पटाखों की आवाज आए तो मैं माफी चाहता हूं। हमारे मोहल्ले के बच्चे थोड़े उद्यमी है। तो आज हम लोग करेंगे एक 30,000 रुपए का पीसी बिल्ड। और इस पीसी बिल्ड पे आप 1080p रेजोल्यूशन पे हाई टू अल्ट्रा ग्राफिक्स पे एकदम बढ़िया गेमिंग कर सकते हो। और इसमें कोई एपीयू एपीयू नहीं घुसेड़ा अपन ने, डेडिकेटेड जीपीयू है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके फर्स्ट पार्ट की, जो कि है i3-9100F। अब आप सब लोग जानते हो यार कि ये सीपीयू कितना सही है। अगर आप इसके बारे में नहीं जानते तो मैंने इसके बारे में वीडियो बना रखा है जिसका कार्ड ऊपर है, तो जाओ और चेक करो। फिर भी एक रिफ्रेश के लिए मैं आपको बता देता हूं कि इसमें 4 कोर्स 4 थ्रेड्स है। इस पे 4.2 गीगाहर्ट्ज तक की क्लॉक स्पीड है। और क्या लोगे भाई यार, 4 गीगाहर्ट्ज से ज्यादा की क्लॉक स्पीड मिल रही है आपको। प्लस ये गेमिंग के लिए बहुत सही है। अगर आप इसको किसी भी AMD के सिर्फ सीपीयू से कंपेयर करो, आप एपीयू को हटा दो, सिर्फ सीपीयू से कंपेयर करो तो गेमिंग में ये बहुत सही है। दूसरी चीजों में हम अगर चेक करें तो रिजल्ट्स डिफर कर सकते हैं कि भाई AMD अच्छा हो, लेकिन अगर हम बात करें सिर्फ गेमिंग की तो इंटेल हमेशा आगे रहा है। तो गेम्स एंड कॉम्स पे इसका प्राइस है 6,000 रुपए। तो मेरे ख्याल से ये बहुत सही डील है। वैसे इसका प्राइस और कम था, लेकिन अब इसका प्राइस बढ़ गया तो क्या कर सकते हैं। अब इस सीपीयू को फिट करने के लिए हमको चाहिए एक घर, यानी कि एक मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड के लिए हमने लिया है Asus Prime H310M। अब इस मदरबोर्ड में आपको सारी एसेंशियल चीजें मिलती है जिसकी भी आपको जरूरत है। प्लस इस प्राइस सेगमेंट में ये बेस्ट है। और इस मदरबोर्ड का MD कंप्यूटर्स पे प्राइस है 4,475 रुपए। अब हम बात करते हैं थोड़ी मेमोरी की। तो हम रैम की बात करें तो यार इस पीसी बिल्ड में हमारा बजट थोड़ा सा टाइट है, तो हम 16 गीगाबाइट्स तो नहीं डाल पाएंगे, लेकिन 8 गीगाबाइट्स बहुत है मेरे भाई, बहुत है। अगर आपके पास एक ढंग का जीपीयू है तो 8 गीगाबाइट्स भी बहुत है। तो यहां पे हमने लिया है एडेटा 8 गीगाबाइट्स DDR4 रैम 2666 मेगाहर्ट्ज वाली। और ये दिखती भी बहुत शानदार है, ये इसका एक प्लस पॉइंट है। वैसे इसकी डिजाइन से आपकी परफॉर्मेंस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन फिर भी लुक्स तो लुक्स है भाई, आजकल लुक्स ही चल रहे हैं। तभी तो इंस्टाग्राम मॉडल्स के मिलियंस में फॉलोअर्स है, और हमारे पंकज त्रिपाठी के। खैर वो किसी और दिन का टॉपिक है। आज हम बात करेंगे आपकी हार्ड डिस्क के बारे में। तो हार्ड डिस्क के लिए क्या है, हमारा वही पुराना साथी 1 टेराबाइट वेस्टर्न डिजिटल ब्लू। और इसका प्राइस है MD कंप्यूटर्स पे 2900, जो कि ज्यादा चेंज हुआ नहीं है। तो अब इस पूरे सिस्टम को पावर करने के लिए हमें चाहिए एक पावर सप्लाई। तो उसके लिए हमने लिया है कूलर मास्टर का 450 वॉट्स पावर सप्लाई। कूलर मास्टर है तो इस पे साफ सी बात आपको वारंटी भी मिलेगी, और इसमें क्वालिटी का भी कोई इश्यू नहीं है। जैसे कि हम कोई दूसरी लेते हैं सर्कल वर्कल की, तो बहुत सही चीज है। तो इसका गेम्स एंड कॉन्स पे प्राइस है 2422 रुपए, जो कि सही है बहुत। तो ये सब तो हो गया। अब चाहिए हमारे सिस्टम का मेन कंपोनेंट। तो जैसे कि मैंने कहा था कि इसमें हम लोग एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड लगाएंगे, तो इसमें हम लगा रहे हैं NVIDIA GTX 1650। और आप सब लोगों को मालूम है कि 1650 1080p गेमिंग के लिए बेस्ट बैंग फॉर द बक है। मतलब ये आपको बेस्ट वैल्यू देगा भाई आपके पैसों की, क्योंकि इसमें आप 1080p रेजोल्यूशन पे 60 FPS कांस्टेंट गेमिंग कर सकते हो। बस आपको ऐसा करना है कि इसको एक अच्छे सीपीयू के साथ पेयर करना है, और अच्छा सीपीयू हमने लिया है। तो इस ग्राफिक कार्ड के बारे में आप सब जानते ही हो। अगर आप नहीं जानते तो आप जान सकते हो इस कार्ड से। तो इस ग्राफिक कार्ड का प्राइस है 11,100 रुपए MD कंप्यूटर्स पे, जो कि बहुत सही है। Amazon से तो बहुत सही है, वहां पे तो 12,500 रुपए का मिल रहा था, तो वहां से तो MD कंप्यूटर ज्यादा सही है। तो मैंने ये सारे जो पार्ट्स बताए ये उन वेबसाइट से बताए जहां पे ये सब सबसे सस्ते मिल रहे थे, इसलिए ये अलग अलग है। तो आप चाहे जहां से पार्ट्स खरीद सकते हो, आप चाहे तो ऑफलाइन भी खरीद सकते हो, जहां से भी आपको सस्ते पड़े। तो जो मैंने आपको पार्ट्स बताए उन सब का टोटल है करीब 29,000 और 100-200 रुपए ऊपर। तो पूरा 30,000 भी टच नहीं किया। और वो इसलिए टच नहीं हुआ क्योंकि मैंने कोई केस रेकमेंड नहीं किया आप लोगों को।
तो केस आप लोग अपनी इच्छा से चूज कर सकते हो, कोई सा भी जो आपको पसंद है वो आप चूज करो। अगर आपके पास कोई पुराना पड़ा है तो उसी में डाल लो, अगर आप कोई नया खरीदना चाहते हो तो वो भी खरीद लो, आपके ऊपर। केस आपके परफॉर्मेंस को बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं करता, तो मैंने सोचा कि उस पर ज्यादा पैसे खर्च नहीं होने चाहिए, तो मैंने सारे पैसे कंपोनेंट्स में लगाए। केस आप सस्ते से सस्ता खरीदो, केस महंगा खरीदने से तो मतलब है नहीं, क्योंकि हम लोग 8 GB बिल्ड तो बना नहीं रहे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।